अगर आपको कभी समंदर में ऐसी नाव जैसी चीज दिखे तो तुरंत वहां से निकल लेना और इसके आसपास जाने की गलती से भी मत करना, क्योंकि ये नाव जैसी चीज कोई नाव नहीं बल्कि वेल का खुला मुंह है। दरअसल जब हम्पबैक या ब्लू वेल को भूख लगती है तो ये एक बार में हजारों मछलियां और टन भर पानी अपने मुंह में खींच लेती है। ये वेल लंग फीडिंग नाम की तकनीक इस्तेमाल करती है, यानी अचानक अपना मुंह इतना बड़ा खोल लेती है कि उसके रास्ते में आई हर छोटी मछली, झींगा और प्लैंकटन सीधा अंदर चला जाता है। इसके बाद ये अपनी जीभ और फिल्टर जैसे बलीन प्लेट्स से पानी बाहर निकाल देती है और शिकार अंदर रह जाता है।